शुणिलानी जिला प्रशासन शेष में बाध्य होई निज रास्ता तैयारी कले कॉलोनीवासी। एमिति घटना देखा मिली झारसुगुड़ा म्युनिसिपालिटी अधीन 7 नंबर वार्ड बीटीएम कॉलोनी रे लघुचाप वर्षा जोगु कॉलोनी मुख्य रास्ता बेहाल होता बेले यही रास्ता दे जीवा आसवा कष्टकर हो पड़ी। एने बारंबार स्थानीय प्रशासन को जणाई सुधा कौन सुफल मिल ना फल स्थानीय आशाकर्मी नेतृत्व में स्थानीय युवक मैंने कॉलोनी रास्ता को मरामती कर युवक मैंने सामाजिक दूरता रक्षा करने सह मास्क पिंधि रास्तार मरामती करते तेबे रास्ता तैयारी करथुवारु खुशी थिबा कहउछन्ति युवक माने। गाड़ी तो दूर कथा चलिकी जीवाटा भी मुस्किल होची। आम छुआ पिला माने जीवा आसवा असुविधा होची पूरा पानी जमा रही रोची सेथि लागि आज आमे सब पिला माने से जेतिकी अछन्ति आम साइड रो भाई माने समस्ते बाहरिकरी ए रास्ता सफा काम रे समस्ते लागिचु। सखाळु ए कोरोना टाइम रे भी सब पिला माने बाहरिकरी सखाळु वर्षा रे भिजी भिजी काम कर आमर पिला माने सब जापे असुविधा होला ये माटी फाटी पकेकरी घास भास बाहर करी निजे करचु। रास्ताटा किए सुविधा करना किए मन कान दौना किए ड्रेन सफा कले भी किए मैला फैला किए उठाऊना यहाँ सब असुविधा भी निजे आम सब तैयार करी निजे आई सब पिला डाक काम कर म्युनिसिपालिटी तो से मझे मझे सफा करती आसिकी बहुत नाशना नाशना हो नाली उपर कचड़ा जमा हो जहाँद्वारा आमर छोट पिला कि बुढ़ा बुढ़ी समस्त देहपा खराब हो कोविड-19 जो अवस्था चली से लगे मुझे चिंता कली एम सब लगे सफा करने। झारसुगुड़ा संतोष दलाई कोणार्क।